So, this course fishing technology, and today we will complete this topic selectivity in fishing gear, BRD and TET. BRD is the bycatch reduction device, and TE is the turtle excluder device. It is also known as trawl efficiency device. So, in selectivity of fishing gear, what we are doing, we are selecting the gears in terms of the species wise or fish wise. Say for example, we are targeting the catch shrimp. That means our selectivity of fishing gear should be such that it may catch shrimp only, not other species of the fishes. Okay, so that is the selectivity in fishing gear. So for that, suppose trawl, shrimp trawl is there, bottom trawl or midwater trawl or shrimp trawl is there. So that means that fishing gears may capture only shrimp, not others. But what is happening in our country, if we are going for catching this shrimp by using this shrimp trawl. So along with the shrimp, we will get several other species of the fishes which are endangered. Okay, several other aquatic organisms may also caught in the net which is endangered. So that's why we are not supposed to capture the fish which are endangered in nature. We must have to remove the fishes or other aquatic organism which are endangered in nature. So for that, we are having it some device. We are fixing that device in the net to exclude such type of organism from the our fishing gear or net. Okay, so we will go one by one. This CCRF is there. CCRF is the code of conduct for responsible fisheries. Okay, so this CCRF provide guidelines for sustainable development of fisheries, which require that fishing be conducted with due regards for environment. Suppose agar hum fishing kar rahe hain, machhliyon ko pakad rahe hain, to hamara focus aisa nahi hona chahiye jis environment mein hum fishing kar rahe hain us environment ko ekdam tod phad dein, hum usko barbaad kar dein aur hum machhliyon ko pakad lein. So ecosystem ko destroy karna hamara focus nahi hona chahiye, हमारा मोटो नहीं होना चाहिए. ओके, सो दैट्स व्हाई दैट सीसीआरएफ इज देयर व्हिच प्रोवाइड ए गाइडलाइंस फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट ऑफ फिशरीज. ओके, सो हमारा इकोसिस्टम को हमें तोड़ना नहीं है, मींस डिस्ट्रॉय नहीं करना. स्ट्रेस इज द नीड फॉर डेवलपिंग सेलेक्टिव फिशिंग गियर, कंजर्व रिसोर्सेज, प्रोटेक्ट नॉन टारगेटेड रिसोर्सेज एंड एंडेंजर्ड स्पीशीज लाइक सी टर्टल. सी टर्टल जो है एंडेंजर्ड स्पीशीज है. ठीक है, सो ये सी टर्टल स्पेशली मरीन एरिया में हमारा सबसे ज्यादा है, ईस्ट कोस्ट में स्पेशली. जो इसका ब्रीडिंग ग्राउंड है वो हमारा है उड़ीसा, उड़ीसा में इसका ब्रीडिंग ग्राउंड है. ठीक है, देन ग्रोइंग कंसर्न लेवल ऑफ फिशिंग मोर्टेलिटी बाय कैच एंड डिस्कार्ड. दिस इज टू टर्म्स विच इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड मोस्ट कॉमनली कम इन द कॉम्पिटेटिव एग्जाम, बाय कैच एंड डिस्कार्ड. ये डिटेल में बताऊंगा आप अगली कुछ स्लाइड में. Threaten long-term sustainability of many fisheries and maintenance of biodiversity in many areas. Increased food insecurity adversely affecting the livelihood of millions of fisheries and fish workers. ठीक है, so ये हमारा CCRF का है. Then selectivity of fishing gear means what? Ability to catch restricted size or species from a fish community. That means अगर हम फिशिंग गियर को सेलेक्टिविटी हम फोकस कर रहे हैं, मींस सेलेक्टिविटी ऑफ फिशिंग गियर फोकस कर रहे हैं, सो दैट मींस इट मे कैच रिस्ट्रिक्टेड साइज एंड स्पीशीज. हमारे पास मिक्सचर ऑफ पॉपुलेशन है, मिक्सचर ऑफ पॉपुलेशन फिश कम्युनिटी है इन वाटर. वहां मिक्सचर ऑफ पॉपुलेशन से हमारा फिशिंग गियर इतना सेलेक्टिव है, अगर वो श्रिम्प को टारगेट कर रहा है तो श्रिम्प ही आना है, अदर स्पीसीज नहीं आना है. कोई साइज है बेस्ड ऑन द बॉडी साइज, अगर जो भी साइज है मेस साइज का,
वो मेल साइज को फोकस कर रहा है तो वही साइज का स्पीसीज हमको मिलना चाहिए. सो दैट इज द सेलेक्टिविटी. हम उसी सपोज एक केजी का ही है, अगर कोई मछली एक केजी को टारगेट कर रहे हैं तो वो हमारा साइज स्पेसिफिक हो गया. ठीक है, देन हमारा लाइन फिशिंग भी है, वो भी हमारा सेलेक्टिव फिशिंग गियर में आता है. सो बाइकैच, बाइकैच जो है, व्हाट इज बाइकैच? बाइकैच इज द अनवांटेड पोर्शन ऑफ द कैच, नॉन टारगेटेड एनिमल्स एंड नॉन लिविंग मटेरियल्स, डेब्रिस कॉट बाय फिशिंग. That means, जब हम फिशिंग करते हैं तो फिशिंग के दौरान में हमें जो मेन कैच है, मेन कैच के अलावा में हमें कुछ अलग कैच भी आ जाता है जिसको हम टारगेट ही नहीं किया, जो हमारा अनवांटेड है, जो हमें नहीं चाहिए था वो भी हमारा नेट में आ रहा है, तो वो हमारे लिए क्या हो गया? वो हमारा हो गया बाई कैच. ठीक है, उसमें क्या होता है, undersized individual of commercially valuable and biologically important species भी हो सकता है, undersized, that means जो targeted size है उससे छोटा भी हो सकता है, then fish species regulated by quotas, turtle, fish, crabs, shark, stingrays, species of corals, weeds and seaweed debris, so ये सब हमारा bycatch में आता है. ठीक है, along with the main catch, other catch जो आ रहा है that is your bycatch. So bycatch may be incidental or accidental. Bycatch may be incidental or accidental. ठीक है? It's very important. Then discard. Discard क्या है? Part of catch. ठीक है? Part of catch. Part of catch released or returned to sea, either dead or alive. जो भी हम जब हम कैचिंग के लिए जाएंगे समुद्र में पकड़ने के लिए मछलियों को, तो हमारे पास मेन कैच तो आ ही गया जिसको हमने टारगेट किया था, उसके अलावा हमें दूसरा कैच भी मिल जाता है जिसको हम बाई कैच बोलते हैं. तो जब वो हमारा मेन कैच से ज्यादा बाई कैच ही हो रहा है, वो कैच बाई कैच इतना हो रहा है जो हमारे पास सफिशियंट स्पेस नहीं है बोट पे हम उसको सुरक्षित रखें, उस केस में फिशरमैन क्या करता है, उसको उस कैच को क्या करता है, समुद्र में फेंक देता है, आइदर इन लाइव कंडीशन और डेड कंडीशन. तो वो पार्ट जो अगर रिटर्न कर देता है या रिलीज कर देता है या डिस्कार्ड कर देता है सी वाटर में, सो दैट इज कॉल्ड एज डिस्कार्ड. ठीक है, इट्स नॉट इकोनॉमिकल टू रिटेन कैश ऑन बोर्ड. क्यों ये इकोनॉमिकल नहीं है? क्यों? क्योंकि से फॉर एग्जांपल अगर हम मछली पकड़ने के लिए गया तो यहां से हम बहुत सारा आइस लेके जाएंगे, जो जैसी मछली हमारे बोट पे आएगी तो उसको हम आइस में सुरक्षित स्टोर करके रखेंगे, लेकिन अभी मेन कैश हमारा कम है, बाई कैच ही इतना हो गया, तो जो कि वो इकोनॉमिकली नहीं है, उसका प्राइस जो है मार्केट में हमें कम मिलेगा, तो उस पे अगर हम बर्फ डालें और मार्केट में उसका अच्छा दाम भी नहीं मिले तो वो हमारे लिए इकोनॉमिकल नहीं है. तो उस केस में लोग फिशरमैन क्या करते हैं, उसको समुद्र में फेंक देते हैं. रेगुलेशन रिस्ट्रिक्ट लैंडिंग, रेगुलेशन रिस्ट्रिक्ट लैंडिंग इन टर्म्स ऑफ सपोज कोई इंडेंजर्ड स्पीसीज हमारे जाल में पकड़ में आ गया, अगर हम लैंडिंग कर रहे हैं तो अगर पॉलिश अगर हमें देखे जो इसके जहाज से इस तरह की मछलियां लैंडिंग हो रही है, तो हो सकता है उसके जहाज का लाइसेंस भी कैंसिल हो जाए अगर वो सुपरविजन करता है तो. ठीक है, सो दैट्स व्हाई रेगुलेशन रिस्ट्रिक्ट लैंडिंग. सो फिशरमैन उस तरह की मछलियों को क्या करता है, समुद्र में फेंक देता है. प्रोसेसिंग प्रिजर्वेशन कैपेसिटी ऑन बोर्ड इज एक्सीडेड. प्रोसेसिंग दैट मीन्स मछलियों को काटना, छांटना, धोना, वो सब करने में, और प्रिजर्वेशन जो हम आइस डालें या फिर हम अपना CSW में डालें या RSW में डालें, तो इतना सारा स्पेस हमारा वो खा जाता है और वो हमारे लिए बहुत ज्यादा हो जाता है. सो दैट्स व्हाई इट इज वेरी डिफिकल्ट टू प्रोसेस एंड प्रिजर्व दैट बाइकैच ऑन बोर्ड दैट जब हम शिपिंग में रहे. देन हाई ग्रेडिंग फिशरमैन डंप कैच प्रीवियसली लैंडेड टू मेक रूम फॉर For a more valuable or fresher catch, जो पहले से जो bycatch है, जो सर रहा है, गल रहा है, उसको भी फेंक देते हैं, और नया catch जो आ रहा है, उसके पास जगह नहीं रहता है,
वो सॉर्टिंग करने के लिए, ग्रेडिंग करने के लिए, छांटने के लिए, प्रोसेसिंग करने के लिए, प्रिजर्वेशन के लिए। तो इसीलिए वो नए कैच को, फ्रेश कैच को वो लैंड कर लेता है और फिर वहां से छांट छांट के फिर हटा देता है, पुराने कैच को डिस्कार्ड कर देता है। सो दिस इज डिस्कार्ड। सो यू मस्ट नो व्हाट इज बाईकैच एंड व्हाट इज डिस्कार्ड एंड व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दैट। ठीक है। Now, global discard rate है 8% of the total catch, that is 7.3 metric ton in 2005. Present estimated discard जो है वो more than 20 metric ton. Tropical shrimp trawl fisheries 27% of total discard and shrimp trawling least selective fishing method, bycatch, finfish species, oddfish shrimp catch, discard to catch ratio. ये देखो कितना बड़ा है। डिस्कार्ड टू कैच रेशियो, से फॉर एग्जाम्पल 3:1 to 5:1, अगर एक क्विंटल हमारा कैच आ रहा है और तीन क्विंटल हम उसको डिस्कार्ड ही कर रहे हैं, सो व्हिच इज नॉट इकोनॉमिकल, क्योंकि हम जब वेसल को ड्रैग करेंगे पानी में या स्टीयरिंग करेंगे पानी में तो वी रिक्वायर लॉट ऑफ फ्यूल, और फ्यूल कंजम्पशन हमारा है तो वो हमारे लिए इकोनॉमिकल नहीं है, ज्यादा फ्यूल हमारा कंज्यूम होगा, तो कैच के जगह पे ज्यादा से ज्यादा डिस्कार्ड ही हमें मिल रहा है। सो दैट इज वो चीज हमें देखना है। देन कमिंग टू दिस बीआरडी, बीआरडी इज द बाईकैच रिडक्शन डिपार्टमेंट, जिसको हम बोलते हैं बाईकैच को हमको कैसे रिड्यूस करना है, कैच, बाईकैच एंड डिस्कार्ड। सो व्हाई वी रिड्यूस बाईकैच, बाईकैच को हमको रिड्यूस करना है, हाउ? सो फॉर दैट व्हाई वी रिड्यूस बाईकैच, दैट्स इंपैक्ट ऑन मरीन इकोसिस्टम, मरीन इकोसिस्टम। जैसे ट्रॉलिंग है, ट्रॉल इज ए डिस्ट्रक्टिव फिशिंग मेथड, इट डिस्ट्रॉय नॉन टारगेटेड स्पीसीज एंड जुवेनाइल्स ऑफ कमर्शियली वैल्यूएबल एंड इंपॉर्टेंट स्पीसीज, दैट अफेक्ट्स मरीन इकोसिस्टम और मरीन बायोडायवर्सिटी इकोसिस्टम। जो बॉटम ट्रॉलिंग करते हैं, जब हम ड्रैगिंग करते हैं, सो इट डिस्ट्रॉय ऑल दिस बॉटम इकोसिस्टम, बॉटम ड्वेलिंग ऑर्गेनिज्म होगा या फिर कोरल रीफ होगा या फिर जो भी बॉटम में हमारा इकोसिस्टम एग्जिस्ट हो रहा है वो उसको पूरा को डिस्ट्रॉय कर देता है। सो दैट्स व्हाई वी हैव टू रिड्यूस द बाईकैच। देन मैकेनिकली डिस्टर्ब सी बॉटम, इंड्यूस वाइड वैरायटी ऑफ मरीन बेंथिक क्रिएचर्स, catch of endangered protected species, say for example sea turtles is there, cetaceans is there, elasmobranchs is there, then abundance of discard biomass and reduce predation and competition, increases non-target commercially less important species population, threat to reproductive capacity of fish species and health of ecosystem. So that is the impact on marine ecosystem. So that's why we must have to reduce the bycatch. ठीक है, रिड्यूसिंग बाईकैच हेल्प्स व्हाट? इट हेल्प्स टू रिड्यूस इंपैक्ट ऑफ ट्रॉलिंग ऑन नॉन टारगेटेड मरीन रिसोर्सेज, इंश्योर द हेल्थ डाइवर्सिटी एंड इंटीग्रिटी ऑफ एनवायरनमेंट, इनहेंस श्रिंप स्टॉक बाय कैचिंग फ्यूअर जुवेनाइल श्रिंप। जब हम कैचिंग करते हैं, जब हमारा मींस फिशिंग सीजन मतलब क्लोज होता है, फिशिंग सीजन क्लोज होता है, व्हाई? बिकॉज इन दैट सीजन मोस्ट ऑफ द फिशेस आर ब्रीडिंग, ब्रीड करता है तो यंग वंस हमारा पानी में निकलता है, और उस सीजन में अगर हम इमीडिएटली ट्रॉलिंग करें तो मोस्ट ऑफ द जुवेनाइल फिशेस विल बी कॉट इन द नेट। ठीक है, सो दैट्स व्हाई दिस रिड्यूसिंग बाईकैच हेल्प्स इनहेंस श्रिंप स्टॉक बाय कैचिंग फ्यूअर जुवेनाइल श्रिंप, प्रोटेक्ट फिश स्टॉक्स बाय कीपिंग जुवेनाइल एंड एडल्ट फिशेस आउट ऑफ द कैच, reduce damage to prawn due to absence of large animals in cording. जो BRD हमारा device होता है वो क्या होता है, अगर हम BRD नहीं लगाएं अपने net में तो along with the shrimp हो सकता नहीं होता है, जो बड़ा बड़ा मछली भी हमारा आकर के net में आ जाता है, तो बड़ा मछली और shrimp इतना छोटा सा मछली तो दोनों एक दूसरे से fight करेगा existing के लिए, space के लिए, तो बड़ा मछली के पास में पावर ज्यादा होगा तो वो हो सकता है छोटी मछलियों को डैमेज करे, हो सकता है उसकी क्वालिटी को वो खराब कर दे, फिजिकल डैमेज करे। सो दैट्स व्हाई दिस रिड्यूसेस डैमेज टू प्रॉन ड्यू टू द एब्सेंस ऑफ लार्ज एनिमल इन कॉर्डिंग। सो फॉर दैट वी आर इनकॉर्पोरेटिंग बीआरडी डिवाइस इन द बिफोर द कॉर्डिंग रीजन, सो दैट लार्ज स्पीसीज मे बी एस्केप
Only small species that, so for example, prawn or shrimp will be accumulated in the cording region of the trawl. Okay? Improve efficiency of fishing operation. How? Reduced sorting time. क्यों sorting time reduce होगा अगर हम bycatch को reduce करेंगे? क्योंकि हमारा bycatch जो है mixture of population सारे का सारा हमारा net से निकल गया. Mainly catch जो है हमारा cording में है. तो उसमें ज्यादा sorting में हमें time नहीं लगेगा. Maintaining otter wood spread for longer time, longer tow time, lower fuel cost due to reduced net drag. Lower fuel cost क्यों? क्योंकि हमारा जो भी bycatch था, वो BRD device के द्वारा वो सारा का सारा हमारा नेट से निकल के बाहर चला गया पानी में. तो इसीलिए हमारा कैच जो है जो 3:1 रेशियो था डिस्कार्ड टू हमारा कैच रेशियो या 5:1 वो हमारा 3:1 तो हमारा चला गया 5:1 तो चला गया. सो ओनली वी आर फोकसिंग ऑन द टारगेट. दैट्स व्हाई वी रिक्वायर लोअर फ्यूल कॉस्ट ड्यू टू द रिड्यूस्ड ड्रैग. ठीक है. देन ग्लोबल रिस्पॉन्स टू बाईकैच रिडक्शन over the world. वो क्या है? Trawl fisheries in different parts of the world use BRD. BRD is the bycatch reduction device. Pressure from conservation groups and legal regimes introduced by government. Government की तरफ से ज्यादा pressurize और वो legal है जो भाई हमें BRD device trawl fishery जगह है या trawl fishing gear है तो उसमें हमें उसको attach करना ही है BRD device. ठीक है. Then first global guideline for bycatch management and reduction of fishing discard, that is by FAO January 2011. ये global है. FAO guidelines है bycatch management planning, improvement of fishing gear, fisheries closure. Fisheries closure means जिस सीजन में मछलियां हमारी ब्रीड करती है उस सीजन में हमारा फिशिंग ऑपरेशन नहीं होना चाहिए समुद्र में. ठीक है. अगर हम समुद्र में फिशिंग सीजन क्लोज करते हैं तो then economic incentive to facilitate uptake of measure, monitoring, research and development, building the capacity of state to follow the guidelines and other relevant issues. So this is the FAO guidelines. Then bycatch in India. Apna India mein kya hai? India bycatch in shrimp trawling 70-90% of the total catch. 70-90% of the total catch. Shrimp trawling. Bycatch dominated by कौन कौन सा स्पीसीज होता है बाईकैच में? सियानिट्स फॉलोड बाय सिल्वर बेलीज, परचेस, रिबॉन फिश, शार्क्स एंड रेस, सोल्स, एंकोवीज, करंगेट्स, ग्लूपिट्स, लिजार्ड फिश, पॉलिनिट स्पीसीज, लैक्टेरियस स्पीसीज, पॉम्फ्रेट्स, बराकुडास, सेफालोपोड्स एंड अदर क्रस्टेशियन. दीज आर द स्पीसीज विल बी डोमिनेटेड इन बाईकैच. ठीक है. और एसिटस स्पीसीज भी है. सॉरी यहाँ पे श्रिंप छोटा छोटा जो होता है एसिटस स्पीसीज या अदर क्रस्टेशियंस लिखा हुआ है बट एसिटस स्पीसीज भी बहुत आता है. इंसिडेंटल कैच ऑफ टर्टल. टर्टल का भी है जो कि इंडेंजर्ड स्पीसीज है. इंसिडेंटल कैच वो हमारा बॉटम ट्रॉलिंग में वो पकड़ में आ जाता है. With the decline of shrimp catch, these bycatches contribute significantly to the overall income of shrimp trawling. Okay, so this is bycatch in India. Then percentage of discard depends on this various factors. वो क्या है? Shrimp season है, nature of fishing है, composition and utility of the bycatch है. So based on these factors, it depends how much percentage of discard will be there. During a good shrimp season, shrimp catch is plenty. Discard of bycatch is more. जब shrimp fishing season होगा, तो हमें catch भी मिलेगा, साथ में साथ discard भी ज्यादा मिलेगा. Small trawler engaged in daily fishing. जो daily fishing में अगर छोटा trawler engaged है, तो वहाँ पे हमें discard कम मिलेगा. लेकिन जो vessel हमारा बहुत दिनों के लिए बाहर जाता है और fishing करता है, तो वो उसमें discard हमें ज्यादा मिलेगा. Then composition of juvenile and young ones in bycatch another cause of discard. ज्यादा से ज्यादा हमारा छोटा भी रहता है, young ones बच्चे भी रहते हैं इसमें bycatch में, तो वो भी हमारा discard में चला जाता है. Utilization of bycatch helps in reducing discard. When there is a demand for bycatch in the market, discard is very needed. सबसे ये biggest drawback है, जो भी bycatch हमारा आ रहा है, means fishing year में
उसका कोई डिमांड मार्केट में होना चाहिए. That's why we are preparing several product or by product from this product or by product. बहुत सारा है जो इस सारे के सारे low price pieces हैं. So इसको हमें इस price को बढ़ाना है. So for that we have to make such type of product which is having a high value. ठीक है. So that is the value addition. Now coming to this bycatch reduction devices. Devices developed to exclude endangered species like turtle and reduce non-targeted species, especially finfishes and other unwanted catch in shrimp trawling. So basically it is a device. ये device क्या करता है? जो endangered species है उसको nets से बाहर निकाल देता है. ठीक है? Example में turtle है और other जो है non-targeted species है finfishes के वो. Most BRDs located in the cod in aft belly of the trawl. जो हमारा लास्ट पोर्शन ऑफ द ट्रॉल लिंक होता है उसको कॉर्ड लिंक बोलते हैं एंड कॉर्ड लिंक से पहले का जो पार्ट है उसको एप्ट बेली बोलते हैं. तो उस पार्ट में हमारा बीआरडी क्या होता है अटैच रहता है. तो ये अटैच होने की वजह से ये टर्टल हो गया या अदर इंडेंजर्ड स्पीसीज हो गया वो वहां से निकल जाएगा. ठीक है. हाँ ये हमारा ट्रॉल का ये फिगर है. यू कैन सी this is trawl, you can see this is otter boat. ये bridle है, ये bridle है, ये head rope, ये ऊपर वाला जो है head rope है ना, ये head rope, ये है हमारा foot rope. Fishes जो है you can see this headline है ना, ये ऊपर वाला ये headline और ये नीचे वाला जो है foot rope. फिशेस क्या होती है, जब वेसल ड्रैग करते हैं तो ये फिशेस सारी की सारी जाती है और ये कॉर्ड इन में जाके एक्युमुलेट हो जाती है. सो बिफोर दैट दिस बेली रीजन इज कॉल्ड एज एप्ट बेली. सो इन दिस रीजन वी आर फिक्सिंग द बीआरडी डिवाइस, बाईकैच रिडक्शन डिवाइस, आइदर ऑन द टॉप और ऑन द बॉटम. ठीक है. देन श्रिम्प ट्रॉल small mesh size routine catch in the cod in. So unselective fishing method by catch of finfish is unavoidable. So filtering mechanism hai shrimp trawl mein, conical cepis hamara hota hai shrimp trawl. So catch hamara kya hota hai, concentrate hota hai in cod in. Theek hai. Then shrimp no directional escape reaction carried by excluded water to cod in. Shrimp jo hai hamara sluggish in nature hota hai, बहुत स्लगिश होता है बॉटम बेली के अर्निंग, मोस्ट ऑफ देम दे आर स्लगिश इन नेचर. तो जब हमारा श्रिम्प ट्रॉल हमारा फिशिंग गियर ड्रैग करते हैं तो बिकॉज़ द स्पीड ऑफ द ट्रॉल इज मोर देन दैट ऑफ द स्पीड ऑफ द श्रिम्प, सो इट इज गोइंग एंड एक्युमुलेटेड इन द कॉर्ड इन रीजन. बट बड़ी मछलियां जो है जो बाईकैच में हमारा ट्रॉल में आने आ जाता है उसका जो है वो स्लगिश नहीं होता है वो, क्योंकि because they are having a bigger species, having a more activity compared to the shrimp. तो वो क्या है, वो हमारा फिश नेट में मूव करते रहता है. ऐसे नहीं है जाएगा और सबसे कॉर्डिंग पिछला वाला पार्ट में जाकर के एक्युमुलेट हो जाएगा, वो नेट में हमारा मूव करते रहता है. तो that's why we are providing a such type of device so that device will guide the bigger fishes towards the escape, जो opening होगी ना mouth opening या wall opening of the net, वहां से वो easily वो swim करके भाग जाएंगे बड़े बड़े fish. ठीक है. Then trawl with areas of slack netting inside panel keep mesh open, reduce catch of the undersized shrimp. उनके funny in apt belly grids netting panels of large mesh size covering whole net mouth. Okay, ये हमारा BRD का पार्ट है. Then how do BRD works? That is two categories of BRD depending on the method used for excluding bycatch. So there is a two categories of BRD, and this has been categorized based on the method used for excluding bycatch. किस method से उसको exclude करता है? So पहला जो है BRD which separates catch by size. मैकेनिकल और फिजिकल मेथड. दूसरा बीआरडी जो है विच एक्सप्लॉइट बिहेवियरल डिफरेंसेस बिटवीन श्रिंप एंड बाईकैच.
ठीक है। अब ये दोनों का डिफरेंस क्या है ये अभी बता रहा हूं। बीआरडी दैट सेपरेट कैच बाय साइज, साइज के द्वारा कैसे हम सेपरेट करते हैं। सो हियर इन दिस कैटेगरी ऑफ बीआरडी व्हाट वी आर यूजिंग, वी आर यूजिंग ए इंक्लाइन ग्रिड और पैनल ऑफ नेटिंग। इंक्लाइन ग्रिड दैट मींस देयर विल बी फ्रेम, इन दैट फ्रेम देयर विल बी डिफ्लेक्टर बार और रॉड, ठीक है। So that will be in inclined position. Inclined position means थोड़ा सा झुका रहेगा. और panels of netting will be there. So what it will do? It will physically block passes of bycatch into the cording and guide it to towards escape opening. So ये जो inclined grid है या panels of netting है, ये क्या करेगा? ये केवल shrimp को ही allow करेगा pass होने के लिए. और वो जाकर के हमारा cording में accumulate होगा. लेकिन जो हमारा नॉन टारगेटेड स्पीसीज है या हमारा बिगर फिश स्पीसीज है, वो क्या करेगा? वो डिफ्लेक्टर बार को या रॉड को पास ही नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसका जो ओपनिंग है उसके बॉडी के साइज से छोटा है, तो वो पास ही नहीं कर पाएगा उसको। बट श्रिंप तो हमारा छोटा है, वो इजीली पास कर सकता है। एंड देन दिस ग्रिड grid and panel of netting is guiding the fishes, bigger fishes towards the net opening. ऊपर में या नीचे में हमारा opening रहेगा, तो वो easily वहाँ से निकल के चला जाए, ठीक है? So depending on their design, these devices exclude bycatch either larger or smaller than shrimp from the trawl. ठीक है? There is two method. Shrimp से छोटे वाले को भी निकाल सकता है, बड़े वाले को भी निकाल सकता है, डिपेंडिंग बेस्ड ऑन द डिजाइन। जिस तरह का डिजाइन हम प्लेस करें बीआरडी डिवाइस, तो उस हिसाब से। सो ये बीआरडी में हमारा एक है टीईडी है, टीईडी ग्रिड स्टाइल जे टीईडी है एंड स्क्वायर मेश कॉर्डिंग है, ठीक है। सो दीज आर द बीआरडी डिवाइस, जो कि हमारा ये आता है बीआरडी विच सेपरेट कैच बाय साइज, उसमें TED, grid style JTED and square mesh cording. So these three will come under this category. Then BRD, which exploit behavioral differences between shrimp and bycatch. So fin fish can swim in moving net. जो हमारा जब हम catching करते हैं net को, उस catching के दौरान में, मतलब operation के दौरान में भी fin fish अगर हमारा आ गया बड़ा fish net में, वो उसके अंदर में move करता है. Then orientated to the direction of toe and swim out through an escape opening. ठीक है, उसको इस तरह से गाइड किया जाता है, जो जहां पे ओपनिंग है वो ओपनिंग से बाहर निकल जाएगा और श्रिंप जो है कॉर्डिंग में चला जाएगा। Then fish responds to visual stimulus of the trawls and generation of water turbulence as the water is stored through water. Shrimp exhibit little directional swimming and passively into the cording. So shrimp क्या है? स्लगी सिग्नेचर है। So, वो डायरेक्टली हमारा कॉर्डिंग में जाकर के आराम से बैठा रहेगा। लिमिटेड कैपेबिलिटी टू स्विम इन ए मूविंग ट्रॉल्स एंड थ्रू एन एस्केप ओपनिंग रिस्पॉन्ड प्रिंसिपली टू टेक्टाइल स्टिमुली फिश। सो इसका जो एग्जांपल है वो है फिश आई, स्क्वायर मिश विंडो, जॉन्स डेविस बीआरडी एंड आरईएस, ठीक है ना। दीज आर द means BRD which exploit behavioral differences between shrimp and bycatch. So trawl net with and without BRD. You can see here. ये हमारा trawl net है, ये हमारा पीछे का जो है ये cording है, ये इसमें क्या है हमारा trawl net without BRD or TED. That means इसमें bycatch reduction device नहीं लगा हुआ है, ठीक है। तो इसमें क्या है, जो भी कैच आ रहा है जाकर के हमारा कॉर्डिंग में जाके एक्युमुलेट हो रहा है। लेकिन दूसरा एक नेट है ट्रॉल नेट, जिसमें हमने बीआरडी और टीईडी हमने फिक्स किया है। तो यू कैन सी हियर दिस इंक्लाइंड ग्रिड इज देयर, हियर यू कैन सी बिफोर द कॉर्डिंग एफ्ट बेली। सो दिस इज द ट्रॉल टर्टल एक्सक्लूडर डिवाइस, ओके। इसमें क्या है ना, ऊपर में या नीचे में एक स्केप ओपनिंग होंगी, वहां से क्या है जो इंडेंजर्ड स्पीसीज है या बड़े फिन स्पीसीज है वो इजीली वो क्या होगा बाहर निकल जाएगा, ठीक है। देन कमिंग टू दिस ट्रॉल एक्सक्लूडर डिवाइस, जिसको टीईडी बोलते हैं, ठीक है। सो सी टर्टल
Ancient and widely distributed species migratory pattern extend throughout the ocean of the world. So having a behavior of migratory, it can migrate from one place to another places. Harvesting of sea turtle and their eggs and accidental mortality associated with shrimp trawling and other fishing operation threatened with extinction. Okay, na? So because of this bottom trawling or sea trawling, shrimp trawling, ये हमारा सी टर्टल्स बहुत हार्म हो रहे हैं, ठीक है? So accidental catch of marine turtle, particularly along east coast of India, accidentally हमारा shrimp trawl में वो आ जाता है. So especially north नहीं, ये east coast of India जो है, especially Orisha belt, Orisha आंध्र प्रदेश, ये जो east coast है, इसमें हमें इसका catch थोड़ा ज्यादा हो जाता है हमारा shrimp trawling. Marine turtle endangered species protected under the Schedule 1 of the Indian Wildlife Protection Act 1972. So, इसके protection के लिए जो marine turtles आया हुआ है इस act के अंदर में. Also protected under the international conventions such as Convention on Migratory Species (CMS) and Convention on International Trade on Endangered Species of Wild Flora and Fauna (CITES). ठीक है? Then of the 7 species of sea turtle found worldwide, 5 occur in the India. 7 species hai sea turtle ka pure world mein. Usme se 5 jo hai hamare India mein hi hai. Our most common jo hai olive ridley. Ye bahut important hai and most commonly hamara JRF, ASRF, ARS sab mein aata hai. To iska jo scientific name hai, common name hai, humko yaad rakhna hai sea turtle ka. Olive ridley, Lepidochiles oriveshi, most commonly found in the east coast of India. All are in the east coast, but most common is the olive ridley. Then leatherback, Dermochinus coriaceus, then green turtle, Chelonia midas, then hawksbill, Ermochiles imbricata, then loggerhead is Careta careta. Okay, so these 5 species of sea turtle is there, which is found in the east coast of the India, and most common is the Lepidochiles oliveshi. Okay, so you must have to remember. Then coming to this turtle excluder device, so that means the definition of this turtle excluder device given by FAO, Food Agricultural Organization. That means any modification to shrimp trawl designed to reduce capture of turtles. Agar kuch bhi modification hum shrimp trawl mein kare, kis purpose se? To reduce the capture of turtle. So that is the turtle excluder device. It is also called as trawl efficiency device. Why? Because they can also prevent capture of other large animals, including shark, stingrays, jellyfish, and some other large fishes. That's why it is called a trawl efficiency device. ऐसा नहीं है turtle को ही वो बाहर निकालेगा shrimp से. Turtle के साथ साथ बड़े-बड़े मछलियाँ जो हैं, shark हैं, stingray, jellyfish, other finfish, उसको भी बाहर निकालता है. For that purpose, it is also called as trawl efficiency device. ठीक है, then TET were introduced in US shrimp fishery in late 1980s. Then several improvement have taken place in TET design, fabrication and operational techniques. TET is recognized internationally as a convenient and effective measure conservation tools for protecting sea turtles from trawling related mortality, reducing bycatch in shrimp landing. Over 18 nations have TET regulation for shrimp trawlers. हर कंट्री में हमारा टर्टल का या अदर नॉन टारगेटेड स्पीशीज का कैप्चर होता था अलोंग विद द मेन कैच. सो दैट वाज द प्रॉब्लम फेस्ड बाय दिस ट्रॉल फिशिंग इंडस्ट्री. सो मोस्ट ऑफ द कंट्री हैज बीन अडॉप्टेड एंड दे हैव केप्ट इन अंडर द रेगुलेशन. ठीक है, और या नाउ कमिंग टू द टाइप ऑफ टीईडी. टाइप ऑफ टीईडी वी आर हैविंग टू काइंड्स, वन इज द हार्ड टेड, another one is the soft tail. Hard tail kya hai? It's most common design. Isko bolte hain Nord mode grid and super suitor. Nord mode grid and super suitor. Theek hai? Isko kya isme kya hai?
We are using an inclined grade frame with deflector bars installed before coding at an angle, landing upward or downward to escape opening to prevent large animals from entering coding. So same, ये जो हमारा spherical shape है या oval shape है या rectangular shape है, उसके बीच में हमारा deflector bars लगा हुआ है, तो ऊपर बॉटम में भी या टॉप में भी हम उसको ओपनिंग रख सकते हैं हमारा नेट के थ्रू। तो हमारा क्या है, जो बाइकैच है या सी टर्टल है या अदर बगर फिशेस है, वो हमारा बाहर की ओर निकल जाएगा और श्रिंप जो है हमारा कोऑर्डिनेट में जाकर के एक्युमुलेट हो जाएगा। ग्रिड जो है ओवल होगा, स्फेरिकल होगा, रेक्टेंगुलर शेप होगा, मेड अप ऑफ स्टेनलेस स्टील और एल्युमिनियम रॉड which is attached ahead of the cording at an angle. So this angle is very important. 45 to 55 degree angle पे हम उसको inclined position में attach करके रखते हैं before the cording. So that's why the fishes will be guided towards the escape opening. तो हमारी बड़ी मछलियां जो है वो निकल करके बाहर पानी में चली जाएंगी। Then guiding funnel flapper provided before the grid. सबसे ऊपर में रहेगा हमारा guiding funnel जो हमारे मछलियों को guide करेगा। Skip opening hole cut in the cording at the top or the bottom of the grid covered with a flap of netting or other materials to prevent escape of frame. So ऊपर में हम just एक skip opening रखते हैं जिसको हम बंद करके रखते हैं, but जैसे ही अगर मछली आएगी तो उसको जैसे ही वो hit करेगा वो खुलेगा और खुल के बाहर निकल जाएगा, फिर से वो अपने आप close हो जाएगा। Small animals such as shrimp slip through gap between the deflector bar and retain the cording. वो आराम से वो deflector bar को pass कर देता है और cording में हमारा shrimp चला जाता है। Large animals such as turtle, large fishes and large elasmobranch stopped guided by the grid escape through the opening. वो हमारा grid के द्वारा opening के द्वारा बाहर निकल जाता है। You can see here this example. ठीक है? You can see here, this is our trawl net, okay? So before that, this is our grid, okay? circular shape mein hai, and in between there is a deflector bar, okay? Aur ye isse pehle jo hai ek guiding funnel hai, guiding funnel. तो जो भी कैच आ रही है इसको गाइड कर रहा है जो ये जाकर के डिफ्लेक्टर बार से हिट करेगा ही, हिट करेगा तो जो छोटी मछली होगी जो इस बार को पास कर सकती है वो आराम से चली जाएगी और कोऑर्डिनेट में जाकर के एक्युमुलेट हो जाएगी। बट बड़ी मछलियां हैं जो इस स्पेस बिटवीन दिस बार जो है वो सफिशियंट नहीं है मछलियों को पार करने के लिए, तो वो क्या करते हैं उसको गाइड करता है, भाई या तो ऊपर की तरफ जाओ या नीचे की तरफ जाओ, ये झुका हुआ है ना, so that is the 45 to 55 degree angle. So यहां से हम देख सकते हैं ये स्टिंगरे एक निकल के बाहर चला गया, ठीक है? So यहां पे भी है same guiding panel है, escape ऊपर में opening देख रहे हैं, यहां से हमारा निकल के बाहर निकल गया। यहां पे इस rectangular separate हमारा grid है, इधर से निकल गया। I think time is going to finish, you may again rejoin. Then we can continue and complete this PPT. Okay? Yes, sir.